नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है कल्पिता योगा सेंटर फ्रॉम इमेजिनेशन टू रियलिटी के अगले वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम है तो आप कौन से आसन करके उसे कम कर सकते हैं और धीरे धीरे इससे छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे वो है नाड़ी शोधि प्राणायाम। उसके लिए हाथों को चिन्ह मुद्रा में रख लीजिए, कमर सीधी कर लीजिए, आंखें बंद कर लीजिए। अब अपने राइट हैंड को लीजिए और अंगूठे से अपनी राइट नॉस्ट्रिल बंद कीजिए और छोटी उंगली से अपने लेफ्ट नॉस्ट्रिल को। अब सांस को अंदर लीजिए राइट नॉस्ट्रिल से और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से छोड़िए। अब लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस लीजिए और राइट नॉस्ट्रिल से छोड़िए। फिर से राइट नॉस्ट्रिल से सांस लीजिए, लेफ्ट नॉस्ट्रिल से छोड़िए। फिर से लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस लीजिए और राइट से छोड़िए। इस तरीके से आप इसे 5 मिनट तक कर सकते हैं। तो चलिए अगला प्राणायाम करते हैं, वो है भ्रामरी। इसके लिए इस तरीके से आंखों को बंद कर लीजिए और फिर सांस अंदर लीजिए। तो बढ़ते आसन की ओर। सबसे पहला आसन जो हम करेंगे वो है धनुरासन। चलिए उसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले पेट के बल लेट जाइए, फिर अपने दोनों पैर को मोड़ लीजिए और फिर दोनों हाथों से अपने दोनों पैर की एड़ियों को पकड़ लीजिए और फिर अपने शरीर को ऊपर उठाइए और पैरों को भी ऊपर उठाइए, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और इसे तब तक करिए जब तक आप कर सकते हैं। चलिए और एक बार देख लीजिए कि इसे कैसे किया जाता है। तो बढ़ते अगले आसन की ओर, वो है भुजंग आसन। तो चलिए शुरू करते हैं। भुजंग आसन करने के लिए सबसे पहले अपने पेट के बल लेट जाइए, दोनों पैरों को नज़दीक ले आइए। अब आप अपने हाथों को छाती के पास रखिए और सर को और पीठ को ऊपर उठाइए और ऊपर की तरफ देखिए और इस पोजीशन में बने रहिए। और इसके बाद जो अगला आसन हम करेंगे वो है विपरीत करनी आसन। तो चलिए उसकी शुरुआत करते हैं। उसके लिए सबसे पहले लेट जाइए। सबसे पहले लेट जाइए और फिर दोनों पैरों को ऊपर उठाइए सीधा और इस पोजीशन में बने रहिए और इसी तरह आप दीवार का सहारा लेकर भी कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ बनिए और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।